He's given McCann's work in Asia a distinct cultural edge, making it a powerhouse. Under his leadership, McCann India is today the most awarded agency in the country. From the Grand Prix to goals at Cannes, Clio, Spikes, DNAD, as well as the effectiveness awards, McCann has won them all. Prasoon has been the titanium jury president at Cannes and presided over several other national and international juries. He has been designated a young global leader by the World Economic Forum. Prasoon has been honored with the Padma Shri, one of the highest civilian awards given by the President of India. A prolific writer-poet, he has authored 4 books as well, his first at the age of 17. He's also an award-winning song and screenwriter for blockbuster Indian films, which have been awarded nationally. Through his multifaceted intellect across the fields of advertising, writing, music, and public discourse, he has positively impacted the public consciousness and has emerged as an inspiring socio-cultural voice that resonates across society. The 49th International Film Festival of India. My name is Sachin Jatte, and the gentleman next to me, well, he needs no introduction. You all already saw in AV. वैसे भी कहते हैं कि इंट्रोडक्शन तो उनका होना चाहिए जिन लोग पहचानते नहीं हैं, इनको तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं. As well saw in AV, he is also the chairman of the CBFC at the moment. And apart from all the other laurels that he has won, today we are going to talk about his journey as far as poetry is concerned and as a lyricist. So let's warmly welcome Mr. Prasoon Joshi first. मुझे बहुत 2 पेज का बायो दिया गया है, so I don't think you know we should go through the bio to introduce him. Everybody knows him. You all know his films. You all know his work. So let's find out more about him, about his work, and how that work came about, which is most important. I can see a lot of students here, so you all must be interested in knowing about his journey as far as poetry and lyrics is concerned. So let's start from the beginning. You grew up in northern India, in an exotic place with lots of mountains and all that. So does nature always play an inspiration when it comes to poetry? See, everything, first of all, thank you all for being here. I think saying that only nature plays a role in what you write would be unfair to people who are probably not brought up with nature. Because, you know, it is a heart, it is a state of mind, it is a certain preparedness to write plays a role. Now, you could be brought up in a confinement. Suppose somebody never stepped out of a place and was kept confined to a particular place. There are people who have written about what they felt in that particular place. Milieu. So what plays a role is your sensitivity and your ability to express what you are going through. I was fortunate that I got a lot of metaphors in the form of nature. I was brought up around nature, and that reflects in your work. To give you an example, but I tell you, stories and narratives do exist everywhere. This book I wrote, Sunshine Lane, this is how I started that, read the preface of this book. So I was in Italy in a small place and gone for some work there at Assisi, this small place there. And I was sitting in the morning and just having a cup of tea. And I heard this sound of a bird, which was like, coo-coo-coo, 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 coo-coo-coo. And it just took me back to my childhood. In Uttarakhand, Algoda, where my grandmother used to stay, very simple woman, I loved her and learned a lot from her. And she, whenever we used to hear this sound, this of this bird, she used to tell me the story that, you know, what this bird is about. And the story was that there was this girl she had a brother, Nutshell. I'm telling you the story, it's a beautiful story, it's a folk tale, where they just really loved each other, and the girl got married,
And she got married in the other village. So those days, we used to go to another village. And in the, on the day of Bhaiya Dooj, there is a tyohar hota hai Bhaiya Dooj ka. Us din ek bhai ko jo hai behan ke paas wo jata hai. Aur the sister waits for the brother to come. And the brother does not eat anything. Wo apna meal uske saath hi khata hai. So she cooked for him and she waited that my brother will come. And brother was, of course, those days they used to walk. So it must have taken a lot of time to reach, whatever the reasons. No traffic there those days. But something or the other happens. So he is late. So wait karte karte she goes off to sleep in his own sasural. Brother comes back and sees the, goes inside and sees the sister blissfully asleep. Usko bahut pyar aata hai apni behan pe aur uske sar pe wo haath dekhta hai. Usne isko nahi kaise jagaun main isko, main jaga nahi sakta isko. I don't have the heart to wake her up. So he just, you know, caresses her and he leaves. Ki kitna pata nahi kaam karti hogi, kab isko sone ka mauka milta hoga, I don't know. She gets chance to sleep or not, and he leaves. After some time, sister gets up. She's some of the family members, a friend tells her that, oh, your brother was here, you know, and she just left. And she says, oh God, my brother, food was very important. See, those days, food was very important. Tabhi aapko milta ki maa se aapko agar baat hoti hai to wo puchti hai, beta, khana kha liya? Kya khaya aaj? Food was very, very important. It is not, it was not so easy ki bahar nikle burger mil gaya, kahin kuch mil gaya. It was not so easy to buy food or get food. People used to really, so our lives were around, centered around food. And she really laments, she was really sad that my brother was, you know, has left without eating. And she cries so much that she dies crying. And she becomes a bird. And this bird, in the Pali language, say, Vaibhukko, Vaisetti, Vaibhukko, Vaisetti, Bhai Bhuka Tha, Vaisoti Rai. Ye wo kehti hai, this is what my grandmother told me. I always thought since childhood, as a child, this is how this bird must be. But here I am sitting in Italy. Same sound I am hearing. So the bird exists there as well. It's the human mind which creates a narrative around it. And that narrative is so personal to you. That narrative is so beautiful to you. And that is how, if you say how a place, a particular place influences you, this is how it does. Because every place has its own fragrance, its own granularity, which gets completely imprinted in your subconscious. And when you are writing, all those things get reflected. So how nature would have influenced me? I think anything, anywhere would influence you. But yes, it has a unique real role to play in that sense. So how did your poetry start? How did it start? What age did it start? Do you remember your first poetry? What was it? See, it's very difficult to say what the first poetry is. Because you know, you keep jotting down a lot of thoughts. But since, you know, these days, after people start knowing you, they start asking you these questions, and if you nobody knows you, you don't, nobody asks you. But it's fine because your poetry is like today. Pehli kaun si aapne likhi thi? Shayad sab hume se likhte hain, lekin pehli ki talash nahi karte. Mujhe agar interviews wagaira ke liye mujhe shayad talash karni chahiye ki log mujhe ki pehli kaun si thi, koi impact hona chahiye us cheez ka. To pehle mein se ek jo mujhe yaad aayi aur jiske liye I felt I have not been understood for this poem, probably at the age of 15 I wrote. And a lot of people said that it is too profound a thought for that age, but truthful, and maybe that is the reason I think where you are brought up, it plays a lot of role, because I was brought up in the mountains where a lot of spirituality is there. You know. So this question of death I encountered at that age. And this is what I wrote.
I will first speak in Hindi. People who understand will of course follow it, and then I'll tell for the benefit of people who don't. Apalak niharna saundarya ko, apalak niharna saundarya ko, anubhuti ka dyotak ban jata hai. Apalak niharna saundarya ko, anubhuti ka dyotak ban jata hai. Apalak hi ho jata hai manushya jab karta hai alingan nritya ka. Apalak niharna saundarya ko, अनुभूति का द्योतक बन जाता है. अपलक ही हो जाता है मनुष्य जब करता है आलिंगन नृत्य का. अब कौन सी अनुभूति होती है उसे जिससे वो कभी नहीं लौटता. सो द मेटाफर इज यू लुक एट अपलक मींस विदाउट ब्लिंकिंग. सो व्हेन यू डोंट ब्लिंक द मेटाफर इज दैट यू हैव लुक्ड एट समथिंग ब्यूटिफुल. सो यू डोंट ब्लिंक, यू कीप स्टेयरिंग एट इट. यू डोंट ब्लिंक when you die. So have you looked at something very beautiful? Is death is so beautiful that you never blink after that. So that was probably the first part. Such a profound thought. How old were you when you wrote this? I was around 15, I think, and this got published also, this in the first collection of my poetry came. But you know, as it happens, you know, people actually, initial writers ko log sochte hain ये भी लिखता है अब ठीक है कर लो बेटा. एंड द गुड थिंग विल बी इज दैट इफ यू गेट पब्लिश दिस इट्स अ लॉट ऑफ रियलिटी चेक इट हैपेंस बिकॉज यू रियलाइज नोबडी बाय दैट बुक ओनली योर रिलेटिव्स वेरी प्यार से उसको रख लेते एंड ऑल द फ्रेंड्स हैव दैट बुक बट रियली पोएट्री गोइंग आउट एंड बाइंग बुक ऑफ अ न्यू पोएट आई विश वी वर डूइंग इट बट through my experience, I can tell you, we rarely go and buy books of a new poet, a young poet whose poetry book is there. So I came to realize that I will have to do something like professional or education in that sense to be able to stand on my 2 feet. I was adamant that I will write poetry because it was kind of a soul for me. I would not feel complete without it. So I felt that, yes, it would be great that I can earn my living out of it, but it's almost looked very, very difficult that I will be able to do it. So parallelly, I pursued and did MBA and all those things, and I made sure that I'm not, asking anyone to fund my poetry. I'm doing it myself, and that's probably what I decided. But I can tell you, you have to sit there. Here, who will listen to you? That effort. And I want to hear you in your purity. That effort needs to be made, whether it's listening to a new set of emotions in poetry or it's music. I think high time you do that. Otherwise, we will see the dominant voices, the dominant music will only exist. Rest of it will subsume itself in it. And that subsumed one is not necessarily beautiful. It's not something which is that intricate as it was to be. It probably has lost something. That brings us to the next question. How did the transition for you happen from poetry to lyrics in cinema? And what are the differences that you found in yourself while writing lyrics as compared to while writing poetry? I will give you an example. Because a film is being shown to you, Bhag Milkha Bhag. My written film. क्योंकि मैं जब स्क्रिप्ट भी लिखता हूँ और गीत भी लिखता हूँ तो थोड़ा उसमें मिलता है कुछ चीज़ें तो आपने डायलॉग्स में कह दी हैं और वो आप गीतों में कैसे कहें सो बड़ा एक मुश्किल हो जाता है. तो उसमें एक कैरेक्टर है मिल्खा जी के सिस्टर वाला, उसको मैंने काफ़ी फ्लैश आउट किया था. एंड जब मैं उनकी सिस्टर के चरित्र पर काम कर रहा था तो मेरा मन आया था सी आई लव सॉन्ग्स मुझे लगा एक गाना होना चाहिए बहन का बहुत. तो मैंने एक थॉट लिखा था बट ये अभी देखेंगे आप ये गीत नहीं है क्योंकि ये गीत बना नहीं. तो कई बार मेरे थॉट्स जो होते हैं इस फॉर्म में होते हैं और जब वो गीतों में कन्वर्ट होते हैं तो अलग हो जाते हैं. तो ये मैंने लिखा था कि बहन अक्सर तुमसे बड़ी होती है, उम्र में चाहे छोटी हो पर एक बड़ा सा एहसास लेकर खड़ी होती है. बहन अक्सर तुमसे बड़ी
उसे मालूम होता है तुम देर रात घर लौटोगे, तभी चुपके से दरवाजा खुला छोड़ देती है। उसे मालूम होता है तुम देर रात घर लौटोगे, तभी चुपके से दरवाजा खुला छोड़ देती है। पिताजी की नाराजगी में धीमा सा धागा जोड़ देती है। उसे मालूम होता है तुम झूठ बोल रहे हो और मुस्कुरा कर उसे ढक देती है। तुम्हें पता नहीं पर हर बार वो तुम्हें खुद से आगे रख देती है। वो अक्सर हार कर भी जीतती रही है तुमसे, जिससे कभी चोट नहीं लगती, ऐसी एक छड़ी होती है बहन अक्सर तुमसे पड़ी होती है। पर राखी के दिन जब एक पतला सा धागा बांधती है कलाई पर, मैं कोशिश करता हूं बड़ा होने की। धागों के इसरार पर ही सही कुछ पल के लिए मैं बड़ा होता हूं, एक मीठा सा रिश्ता निभाने के लिए खड़ा होता हूं। नहीं तो अक्सर बहन ही तुमसे बड़ी होती है, उम्र में चाहे छोटी हो पर एक बड़ा सा एहसास लेकर खड़ी होती है। अब ये पोएट्री, इसका गीत होता तो कुछ और होता। मेरे लिए किसी भी फॉर्म में चीजें आ सकती हैं। एक गीत मेरा है, आप लोगों ने सबने सुना है, तारे जमीन पर है, लिखा था मैंने माँ करके। तो उसमें अगर आपको याद हो तो उसमें एक अंतरा है कि जब भी कभी पापा मुझे जोर से झूला झूलाते हैं, माँ मेरी नजर ढूंढे तुझे, सोचूं यही तू आके था मेरी माँ। उनसे मैं ये कहता नहीं पर सहम जाता हूँ, माँ चेहरे पे आने देता नहीं, दिल ही दिल में घबराता हूँ। माँ तुझे सब है पता है न माँ, तुझे सब है पता मेरी माँ। अब ये मैंने लिखा, इसके बाद मुझे बहुत खत आए फादर्स के, गाना तो लंबा है कि हम इतने बुरे लोग नहीं है, आपने गलत लिखा है। एज अ पोएट यू स्टार्ट फीलिंग रिस्पॉन्सिबल कि क्या यार ऐसा क्या मैंने कुछ गलत किया। तो आई पिक्ड अप द पेन एंड स्टार्टेड राइटिंग। देखिए पोएट्री और लिरिक्स में कहीं साम्य भी है, कहीं वो अलग अलग भी है। तो मैंने लिखा कि माँ की तारीफ करते करते पता नहीं कब मैं पिता के विरुद्ध हो गया, माँ की तारीफ करते करते पता नहीं कब मैं पिता के विरुद्ध हो गया। पिता के विरुद्ध मैंने कभी कुछ नहीं कहा, पर मां की तारीफ में पिता के प्रति नाराजगी स्वतः ही आ जाती है। क्या पिता का दोष पिता होना है, या पुरुष होना या समर्थ होना? क्या पिता का दोष पिता होना है या पुरुष होना या समर्थ होना? मैं पिता के सामने ढीठ हूं, मां के सामने शैतान। मैं पिता के सामने चट्टान हूं, मां के सामने नदी। मैं मां के लिए छुप जाता हूं और पिता से छुपता हूं। मैं मां के लिए छुप जाता हूं और पिता से छुपता हूं। मैं मां के सामने प्रश्न की गुलाई हूं और पिता के सामने उत्तर की नोक। मैं मां की गोद में समा जाता हूं और पिता की गोद में तन कर बैठता हूं। मां के अचार के व्यायाम अगर धूप से जुदा होते हैं तो मैं उन्हें धूप में सका देता हूं, पर पिता की फाइलों से गिरते कागजों पर मुझे कभी तरस नहीं आया। मैंने कई बार सोचा है पिता से लंबा होने के बारे में, पर मां से अपनी लंबाई कभी नहीं नापी। मैंने मां के बाल भी खींचे हैं झुंझलाकर, चीखा हूं मां पर पटके हैं पैर, पर पिता के सामने खुद को नाप तोल कर पेश किया है। क्या मैं विद्रोह करता रहा हूं पिता की सत्ता के खिलाफ? क्या मां का प्रजा होना उसे मेरे करीब लाता है? क्या मैं ऐसा ही करता अगर मां की सत्ता होती? क्या मैं तब भी उसे इसी तरह प्रेम करता या उसकी शक्ति सामने खड़ी होती और मैं फाइलों से कागज समेट रहा होता?
So this is the way you see, writing songs, poetry for me, of course, there is a situation you are writing for that, but it's a personal journey as well. You're exploring constantly the emotions you are encountering in life. You're constantly exploring that. Certain things you feel were correct today, tomorrow you feel maybe what you thought that time wasn't that, and you feel very different. I think that's a journey. And for me, it's like a constant exploration, which one does. So just to understand, this poetry was written in a response to Yes. For Mark. Yes. Interesting. Speaking of films and poetry and music, so in your case, how do you collaborate with the music directors? Do you write the lyrics and say, ki, is scene ke liye ya, is situation ke liye aisa likha hua hai? Or is it the other way around, that they have a nice tune and they say, can you write something for this particular tune? If you can give us with some specific Yeah, I questions. Often get asked this question. I think everybody is intrigued by this. What came first, the lyrics or the tune? I think the best song is where you cannot decipher that. The best song is where you cannot make out what would have come first. In a good song, you should not know what was written first. Because they are one. The tune and they complement each other so much that you don't sort of figure out. You can't figure out. And you shouldn't be able to figure out. But in reality, since you're students here who would like to understand, sometimes I write, like the song like Thodi Si Dhool Mein Rande Basanti. Now, this I wrote in the morning. I got up one morning and I wrote, Rande Basanti was the film, the title was there. I thought, what if I write a recipe to make color Basanti? And I started sort of writing my poetry like that. Thodi Si Dhool Meri Mitti Ki, Mere Watan Ki, Thodi Si Khushboo Bahrai Si, Mast Pavan Ki, थोड़ी सी धोखने वाली थक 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 धक थक सांसें दिन में हो जुनू जुनू वो बूंदे लाल लहू की ये सब तो मिला मिला ले एक रंग को खिला खिला ले और वो है तो रंग के पसंदी धीमी आंच पे तू जरा इश्क चढ़ा जैसे कि खाना बनाने की विधि होती है वैसे ही चल रहा है कि धीमी आंच पे तू जरा इश्क चढ़ा थोड़े झरने ला थोड़ी नदी मिला थोड़ा छिड़क छिड़क थोड़ा हिला हिला फिर एक रंग तो खिला खिला और वो है तो रंग के पसंदी आई रोट दिस एंड आई सेंट टेक्स्ट मैसेज टू ए आर रहमान. And in a few hours, he had sort of composed it, and he sent me a little version of it. Ding dang ding dang, that kind of thing. So now this is one way of doing it. Now dekho inhe ye that Tare Zameen. That was a different way because there Shankar had already started composing. Of course, I asked him to sort of extend it. He extended it. But it had started already. Or a song like Mola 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 Mere Mola. So Darare Darare Hai Maathe Pe Mola Marhamat Muqaddar Ki Katha Pe Sunaoge. This was also composed. The Mukhra was composed. And then Antarai wrote Ek Khushbu Aati Thi Main Bhatakta Jata Tha Reshmi Si Maya Thi और मैं थकता जाता था ये बाद में. सो समटाइम्स द मुखड़ा इज देयर एंड देन यू राइट अंतरा समटाइम्स द होल सॉन्ग इज देयर. इट्स रियली हैपेंड विद मी दैट द एंटायर सॉन्ग वाज कंपोज्ड एंड देन आई हैड टू राइट वर्ड्स टू इट. बट यस बोथ वेज आई वर्क विद विद्या रहमान शंकर सांग और जतिन दलित हुए बार म्यूजिक डायरेक्टर्स. If you ask a poet, I think you would love to write first and then, you know, get it composed. But you will not be able to. I'll tell you this song. Okay, I'll throw it the challenge at you. You tell me, was this written first or I'll just sing a few lines for you. There's wrong back, I had written song years back, Shubha Mantra Lake Summit. Sikhona Nenon Ki Bhasha Piya कह रही तुमसे ये खामोशियाँ सीखो ना पिया लब तो न खोलूंगी मैं समझो दिल की बोली सीखो ना
नैनों की भाषा पिया सुनना सीखो तुम हवा को सर सन कहती है क्या पढ़ना सीखो सलवटों को माथे पे ये बल खा के लिखती है क्या आहटों की है अपनी सुबह इनमें भी है एक दास्ता आहटों की है अपनी जुबा इनमें भी है एक दास्ता आ जाओ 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 पिया सीखो ना नैनों की भाषा पिया कह रही तुमसे ये खामोशिया सीखो ना पिया लब तो न खोलूंगी मैं समझो दिल की बोली सीखो ना Tell me, was it written first? Or was it composed first? It's very hard to tell. So, how many people think it was written first? Namaskar, sir. Namaskar, sir. Sir, my question is that there are a lot of things in the inside. But when I sit on copy pen and write it, so after half an hour, I have 45 minutes, 1 hour, I don't have to write anything. मुझे समझ में नहीं आता मैं कहाँ से शुरू करूँ क्या लिखूँ चीज़ें होती तो बहुत सारी हैं बहुत चीज़ें चल रही होती हैं अंदर लेकिन मैं लिख नहीं पाता सर आप लिखते थे पहले आप नहीं लिख पा रहे या कभी नहीं लिख पाए नहीं कभी नहीं लिख पाया सर मैं हमेशा से कुछ कोशिश करता हूँ मैं कुछ लिखूँ सर मेरी एक्सपीरियंस है चीज़ें मेरे अंदर चलती रहती हैं कुछ ना कुछ और मैं उन चीज़ों को लिखना चाहता हूँ बट मैं लिख नहीं पा रहा सर देखिए पहले तो आपको आपने आप पढ़ते बहुत हैं कि नहीं पढ़ते नहीं पढ़ता हूँ सर बहुत तो नहीं कि पढ़ता हूँ सर और बहुत पढ़िएगा इतना पढ़िए कि आपके हाथ खुद बखुद चलने लगेंगे उसके बाद तो मुझे लगता है आप भरे नहीं अभी तक आप जिस ग्लास से पानी पीने की कोशिश कर रहे हैं उसमें पानी कम है नमस्कार प्रसून जी मैं नीता मिश्रा हूँ लखनऊ से विशेषकर आपके साथ इंटरेक्शन कार्यक्रम के लिए मैं आई हूँ आपसे भेंट करने के लिए मेरा प्रश्न जो है उसके एक तरह से दो डिविजन्स हैं आपने बात करी संवेदनाओं का होना और ये भी अभी आपने अपना थोड़ा ये व्यक्त किया भाव की थोड़ी संवेदनहीनता समाज में बढ़ती जा रही है तो ये मुझे भी लगता है इसके बारे में कभी कभी मुझे थोड़ी चिंता भी होती है दुर्भाग्यवश जैसे जैसे समाज आगे बढ़ रहा है खास तौर से जो हमारे अब नौजवान हैं तो ये चूंकि एक हाबड़ तोड़ बहुत जल्दी का हर चीज आगे बढ़ने की बात कहीं ना कहीं है हर एक में है ये तो और संवेदनाओं को जैसे जैसे समाज बढ़ता है आप वेस्टर्न कंट्रीज को देखिए जैसे जैसे बढ़ता है कहीं ना कहीं संवेदनाओं को व्यक्त करना एक उसको इतना उसको एनकरेज नहीं करते ऐसा लगता है जैसे कि संवेदनाओं को अंदर रखो अपने तो यदि जो आप अभी बात कर रहे थे कि भाषा को जब जब किसी चीज को व्यक्त करना है सूक्ष्म भावनाओं को यदि व्यक्त करना है तो उसके लिए जो संवेदनाएं हैं क्या ऐसा नहीं हमारे समाज में ऐसा नहीं इस बात को बढ़ावा नहीं देना चाहिए कि जब तक उस लेवल की संवेदनाओं से होके हम गुजरेंगे नहीं उन भावनाओं को महसूस तो शायद बहुत लोग करते होंगे लेकिन क्या उसको व्यक्त करने के लिए जो एक समाज की तरफ से जो एक एनकरेजमेंट होना चाहिए वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा मिसिंग है नंबर वन नंबर टू आप एक जो आपकी पृष्ठभूमि है या कहा जाए कि चूंकि हम लोग यहाँ फिल्म फेस्टिवल में हैं फिल्म से रिलेटेड मेनली दिमाग में आता है जैसे बॉलीवुड तो आज मुझे इस बात की खुशी है कि जो स्टोरी राइटर्स हैं या लिरिसिस्ट हैं ये लोग अभी भी इनकी जो पृष्ठभूमि है वो ऐसे उससे गुजरते हैं ऐसे उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं कि उसको वो जब लिखने बैठते हैं उनके पास भाषा का भी भंडार होता है और सोच का भी
तो जब आप इसको किसी जब अभिनय की बात आती है, उसको जब उसमें उतारने की कोशिश होती है, खास तौर से जब हम फिल्मों की बातें करें, तो ऐसा नहीं है सर, मैं मानती हूँ कि बहुत अच्छे अच्छे हीरो हीरोइन एक्टर्स बहुत अच्छे अच्छे हैं, लेकिन जब आपको क्या ऐसा महसूस होता है, या इसका थोड़ा सा मन में एक चिंता भी होती है, कभी भय भी होता है, कि जो आपने अपनी लेखनी से लिखा, क्या उसको उस तरह से व्यक्त किया जा सकता है पर्दे पर कहीं? क्योंकि एक अब मैं उसमें तो नहीं जाना चाहती कि नेपोटिज्म वगैरह में नहीं जाना चाहती, लेकिन हाँ कभी कभी ऐसे लोगों को ज्यादा बढ़ावा दिया जाता है, तो एक अभिनय का भी लेवल होना चाहिए, क्या उसमें गिरावट आ सकती है? ये दो चीज देखिए, एक तो आपने कहा कि हमारे समाज में क्या संवेदनशील जो सूक्ष्म भावनाएं हैं उनके लिए जगह है कि नहीं है। देखिए वक्त कम हो गया लोगों के पास, तो बात बहुत मुख्तसर सी और छोटी सी जल्दी कहिए, जल्दी बताओ। मैंने गीत भी लिखा था उसमें कि झड़क कर जुल्म जब तुम तौलिए से बाल बारिश आज़ाद करती हो अच्छा लगता है, हिला कर होंठ जब तुम हौले हौले जिंदगी को साज करती हो अच्छा लगता है। तो कहता है बातों में बहलाओ ना सीधे पॉइंट पे आओ ना, शी सेज द गर्ल सेज, तो वो एक सीधे पॉइंट पे आओ वाली बात पे हम एक युग से गुजर रहे। ऐसे में जैसे कि आपको ये लग रहा है, शायद कई लोगों को लग रहा होगा कि क्या सूक्ष्म भावनाओं के लिए हमारे पास समय नहीं रह गया, या हम उसको इनकरेज नहीं कर रहे, तो द फैक्ट दैट यू आर आस्किंग दिस क्वेश्चन tells all of us that ऐसा नहीं होगा कि सूक्ष्म भावनाओं के लिए हमारे पास वक्त नहीं बचेगा, हम लौट फिर करके यहाँ आएंगे, क्योंकि इसकी आवश्यकता इंसान महसूस करेगा और वो जरूरत आपके सवाल में परिलक्षित होती है। रही बात कि जब हम कुछ लिखते हैं और वो क्या पर्दे पर, देखिए हम लोगों को एक चीज समझनी पड़ेगी, पहले भी जब मैं म्यूजिक की बात कर रहा था यही कह रहा था कि आप फिल्मों को ऑल प्रोग्रेसिव आर्ट मत मानिए। आप ये मत समझिए कि मैंने फिल्म देखी तो अपना क्रिएटिविटी का कोटा पूरा हो गया। फिल्म एक माध्यम है, फिल्म एकमात्र माध्यम नहीं है। फिल्में इसलिए सुंदर बनती थी क्योंकि साहित्य स्वयं को एक बहुत सीरियसली लिया करता था। जो शुरू की फिल्में बहुत अच्छी अच्छी हमारे देश में बनी है, और आज भी जब तक अच्छा लेखन नहीं होगा तब तक अच्छी फिल्म नहीं बनेगी। लेखन अपने अच्छा लेखन होना उतना ही जरूरी है, अच्छी अच्छे साहित्य का होना उतना ही जरूरी है। अच्छा साहित्य अगर मौजूद नहीं होगा तो फिल्में कहां से बनेगी? फिल्में अंततः आप उसमें कहानी ही कह रहे हैं ना, तो साहित्य की जगह फिल्में ले सकती है? नहीं ले सकती। क्या कविता की जगह गीत ले सकते हैं? नहीं ले सकते। कविता का अपना स्थान रहेगा, गीत का अपना स्थान रहेगा, साहित्य का अपना स्थान होगा और फिल्मों का अपना स्थान होगा। मंच में जो अभिनय करते हैं, आप उनसे पूछिए क्या जो मंच में अभिनय करके होता है, नाटक जो होता है, जो उसी समय ऑडियंस को देखकर मैं आपसे बात कर रहा हूं, तो आपका रिएक्शन भी मैं इस वक्त देख पा रहा हूं। जो मंच के कलाकार आपको बताएं उसका कितना महत्व है, क्या वो फिल्मों में वो चीज रिप्लेस हो सकती है? नहीं हो सकती। तो हमें ये मानकर चलना होगा कि अलग अलग विधाएं हैं, उन सब विधाओं की अपनी खूबसूरती है, और फिल्मों में से ये उम्मीद रखना कि वो सब कुछ उतनी ही सूक्ष्मता से अभिव्यक्त कर पाएगा जितने सूक्ष्मता से साहित्य कर लेता है या संगीत कर लेता है या क्लासिकल म्यूजिक में। आपका कई लोग आपको बोलेंगे कि भाई क्लासिकल म्यूजिक में जो लंबे राग होते हैं, एक एक डेढ़ घंटे अगर कोई कोई किसी राग पर टिका हुआ है, उसको गा रहा है, उसके सुरों की गलियों में जा रहा है, क्या वो एक 3-3.5 मिनट का गीत वो आपको दे सकता है? शायद नहीं दे सकता। तो ये मानना कि एक ही विधा है, पहले तो ये रही बात कि सब कलाकार अलग अलग तरह के होते हैं। कुछ लोग किसी चीज को कॉमेडी अच्छी करते हैं, कुछ लोग एक डायलॉग डिलीवरी इनकी अच्छी होती है, कुछ लोग फाइट अच्छा करते हैं, और फिल्में जो हैं, कई फिल्में जो होती हैं वो स्पेक्टिकल भी होती है, वो आपको एक स्पेक्टिकल जिसे कहते हैं तमाशा भी होती है। वो जरूरी नहीं है कि वो सूक्ष्म भावों का अभिव्यक्त करने के लिए वो फिल्म बनी हो, वो हो सकता है आपको थ्रिल देने के लिए बनी हो,
आपको एक्साइटमेंट के लिए वो फिल्म बनी, तो उससे ये उम्मीद करना कि ये मुझे रुला नहीं पाई है, पर रुलाने के लिए बुलाया नहीं था आपको, थोड़ा सा मजे के लिए बुलाया था, आप रुलने के लिए क्यों आए थे यहाँ? तो हर एक का अपना एक उद्देश्य है और उसी उद्देश्य की तरह से अलग अलग विधाएं हैं और उनका सम्मान किया जाए। ध्वनि देसाई है, मैं एनिमेशन फिल्म मेकर हूँ और पोएट भी हूँ, इसीलिए मैं एक्चुअली आई टेक अ लिबर्टी एंड थ्रू एनिमेशन एंड विजुअल इफेक्ट्स वांट टू गेट इनटू योर माइंड एंड सी के आउट ऑफ आई मीन हु आर यू इंस्पायर्ड विद। जैसे यूरोपियन पोएट्री है उसमें काफ़ी सरियलिस्टिक या दादाइज्म का काम किया है और आपने आपकी कविताएं जो है काफी अछांदस है और आधुनिक है, तो एज फार एज इंडियन पोएट्री इज कंसर्न, जैसे दूसरी भाषाओं की है, जैसे बंगाली है, तमिल की कविताएं है, मराठी है, और यूरोपियन पोएट जैसे बॉदलेर है, रिल्के है, एज्रा पाउंड है, उसमें से किसने आपको इंस्पायर किया है या तो हु हैज टच्ड यू? दिस इज माय फर्स्ट क्वेश्चन। पूछा है तुमने मुझसे कि आखिर क्या है मेरी प्रेरणा और कि मेरे शब्दों में ये कैसे आई गहन वेदना। मैं कहता हूं भूल रहे हो, अब तुम अपने ही कटाक्ष को, तुम ही मुस्काए थे एक दिन देख के मेरे भाव रुदन को, वही तुम्हारा तीर लगा था, फूट पड़ी थी तभी वेदना, वही तुम्हारा दंभ था प्रियवर, वही बना था मेरी प्रेम। तो ये किसी को फॉलो, मैंने पहले भी इसका आंसर दिया था, आप इन्फ्लुएंस हो सकते हैं, सीख सकते हैं, लेकिन एंड आई हैव नॉट बीन अ स्टूडेंट ऑफ लिटरेचर, मैं साहित्य का छात्र नहीं, मैंने साइंस पढ़ी, फिजिक्स पढ़ा, मास्टर्स इन फिजिक्स किया, उसके बाद मैंने मास्टर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, सो मेरा साहित्य से सिर्फ घर का लेना देना है कि माँ बाप ने साहित्य पढ़ाया, वो वहाँ से साहित्य सीखा, परिवेश से साहित्य सीखा, तो साहित्य को विधिवत अध्ययन मैंने नहीं किया, तो आप तो काफी प्रकांड लगती है साहित्य में। नहीं, मैं इतना प्रकांड नहीं, मैं कवि और लेखक के फैमिली से हूँ, इसीलिए मैंने भी बचपन से, आई एम आल्सो एन एमबीए नॉट अ स्टूडेंट ऑफ लिटरेचर बट जस्ट आउट ऑफ क्यूरियोसिटी, बट साहित्य का यही है, ये कहीं से भी आ सकती है, ये धारा है कहीं से भी आ सकती है जी, और ये चेतना है कहीं से भी आ सकती है, और उसमें अगर आप झलक देखते हैं तरह तरह की चीजों की, तो वो वही तो है, हम सब लोग यूनिक हैं, वी आर अनपैरेलल्ड, हम में से कोई भी व्यक्ति, हम दिखने में सब एक से लगते हैं, अब आप सोचिए एक शेर इस कमरे में घुसा है तो वो कोई फर्क नहीं करने वाला है कि ये कौन है, वो कौन है, फलाना कौन है, जिसका सामने उसको बढ़िया लगा खा के चल देगा। ऑल ह्यूमन बीइंग्स नो मैटर व्हाट पोजीशन वेयर दे आर द सेम फॉर दैट लायन व्हिच गेट्स इनटू दिस रूम, बट अगर आप देखें और दूर से भी अगर हम सब लोग भीड़ में आ रहे हो तो भाई भीड़ है, लेकिन हम सब के मन में एक पूरा संसार है, पूरा अलग एक पूरा संसार चल रहा है, कौन कहाँ कैसा किससे कहाँ मिलने जाना है, कहाँ जॉब है, कौन माँ है, कौन पिताजी, उसको लेटर नहीं लिखा, आज तो ये हो जाएगा, आज तो इसको क्या पता मेरे जीवन में क्या चल रहा है, बाहर से हम सब एक से देखते हैं, तो हम जो यूनिक हैं वही हमारा यूनिक जो होना है वो हमारी कविता में, हमारी रचनाओं में परिलक्षित होता है, दिखाई देता है, वही हमको यूनिक बनाता है, और उसमें लेयर्स एंड लेयर्स एंड लेयर्स हैं, एंड दैट्स व्हाट मेक्स अस एब्सोल्युटली यूनिक एंड अनपैरेलल्ड। एक दूसरा क्वेश्चन है कि आपको ऐसा एहसास हुआ है कि आपकी जो कविताएं हैं या तो कोई थॉट्स है या तो जिस तरह से आपने उसको रचना में किया है वैसे ही दूसरी कोई कविता है, मे नॉट बी इन इंडिया और आउटसाइड, वाज इवन थॉट लाइक यू वेयर यू नॉट मेट द पर्सन और नॉट मे बी रेड लेकिन क्या होता है ना कि वो फिलहाल साहब ने लिखा है कि वो हजार बार जमाना यहाँ से गुजरा है, नई नई सी है कुछ तेरी रह गुजर फिर भी, ये हुस्न इश्क तो धोखा है सब मगर फिर भी, हजार बार जमाना यहाँ से गुजरा है, नई नई सी है कुछ तेरी रह गुजर फिर, तो सो मेनी पीपल हैव फॉलन इन लव, दे हैव ऑल फेल्ट
द सेम क्या है, एक आदमी इंसान है, वो याद है, देखिए कैसी एक विचित्रता है कि वेन यू आर लव यू गेट इन टू डेड सेल एप्रिसिएशन. मैं कहता हूँ डेड सेल एप्रिसिएशन करते हैं बाल के हैं. एक साइंस का स्टूडेंट आपको बताएगा बायोलॉजी का, आंख पलके पलके भवें नाखून बाल, ये दीज आर ऑल डेड सेल्स एंड द लव इज सच दैट इट मेक्स यू इवन राइट. तुम्हारे जुल्फ की साये में शाम कर लूंगा, तुम्हारी पलके ये महीन अबरू. So the fact that so many people have felt and they so intensely felt that you have a whole genre of poetry which writes about you know what you're feeling, and wahi feeling sabko hui hai, wahi do insaan the, wahi do dil the, jiske bawajood aapko dikhai deti hai ki ek vyakti Kalidas ban jata hai, wo dusri tarah se dikhta hai, ek aapko Faiz mein dikhai deti hai, aap ek aapko you know यहाँ पर महादेवी वर्मा के उसमें दिखाई देती है, वियोग दिखाई देता है उनके उनकी कविताओं में. तो कहीं ना कहीं अपनी अपनी तरह से भावनाओं को अनुभव कर पाना, चाहे अगर कोई दूर से देखे तो शायद वो एक ही चीज है, लेकिन द वेंटेज पॉइंट, सी यू आर इमेजिन अ रिवर, यू आर द वन हु इज सिटिंग नेक्स्ट टू द रिवर, द रिवर बैंक. आप कहते हो मेरे अंदर साक्षी भाव है, आप कहते हो ये रिवर बह रही है लेकिन मैं नहीं बह रहा हूं, और उस बहती हुई नदी के ऊपर आप एक कविता लिखते हैं. सोचिए कि आप उस नदी के अंदर हैं, उस लहरों के पीछे, तब आपको शांत नदी नहीं देती, तब आप लहरों से जूझ रहे होते. नदी वही है लेकिन योर वेंटेज पॉइंट हैज चेंज्ड. From that vantage point, it looked beautiful. This vantage point, it looked challenging. The same river.